अस्सलाम वालेकुम कारोबारियों, मैं हूं इरफान साइंस वाला। आज आपको अपनी वर्कशॉप यूनिट नंबर 3 का विजिट करवाने जा रहा हूं, जहां पे इस वक्त पैकिंग मशीनें जारी हैं। यहां पे इस वक्त टीम लगी हुई है, खराद का काम चल रहा है और साथ साथ पैकिंग मशीनें तैयार की जा रही हैं। ये जो मशीनें आप देख रहे हैं, इन मशीनों से आप एक ही मशीन से 56 तरह के आइटम पैक कर सकते हैं। इन मशीनों में मल्टीपल वेरिएंट हमने तैयार किए हैं। ये माशाल्लाह तमाम का तमाम स्टॉक आप देख सकते हैं, टीम लगी हुई है, काम चल रहा है। ये है जी ऑटोमेटिक सुपर पैकिंग मशीन, P1 मशीन है, यानी कि ये पुशर सिस्टम इसके अंदर लगाया गया है और ये 10 ग्राम से लेकर 1 किलो तक किसी भी तरह की दालें, चीनी, चावल वगैरह को पैक करती है। और इसके अलावा ये मशीन आप चेक करें जी, ये पापड़ वगैरह के लिए मशीन बिल्कुल तैयार है। 2,75,000 में स्टील बॉडी के अंदर मशीन मिलेगी। मशीन की फिनिशिंग, क्वालिटी, चमक चेक करें। इसके अलावा डबल मोटर, डबल इन्वर्टर के साथ मिलने जा रही है। ये भी पुशर मशीन बिल्कुल रेडी है, हमने इसको कोहाट में बिल्टी करवाना है। और ये जो है ना, लेस वगैरह के लिए, आलू की चिप्स वगैरह के लिए, ये बिल्कुल कन्वेयर के साथ मशीन बिल्कुल रेडी है। इंशाल्लाह ये भी हमने डिस्पैच करनी है वेरी सून। इसी तरीके से ये भी एक पुशर मशीन, इस पर अभी काम चल रहा है और ये वाली पुशर मशीन बिल्कुल रेडी है। यानी कि सुपर पैकिंग मशीनें इस वक्त माशाल्लाह मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रेंड है इसका और बहुत ज़्यादा लोग इसको ख़रीद रहे हैं। और इस वक्त ये तमाम की तमाम मशीनें बिल्कुल रेडी टू डिस्पैच हैं। और इसके अलावा हमारी और टीम है, इस वक्त यहाँ पे वेल्डिंग वगैरह का काम चल रहा है। और इसके अलावा यहाँ पे चेक करें जी, इनकी बॉडी वगैरह तैयार की जा रही है। ये सारे के सारे स्पेयर पार्ट, सामान वगैरह आप देख सकते हैं। इस वक्त भी काम जारी है, स्टॉक हमारे पास रेडी होता है। आए मशीन चेक करें, ये आपको खुद ही नज़र आ रहा होगा वीडियो के अंदर कि मैं कौन सी मशीन की और किस क्वालिटी की बात कर रहा हूँ। पूरा पाकिस्तान फिरें, एक दफ़ा इरफान साइंस वाला कंपनी का विजिट ज़रूर करें, चाहे हमारी वर्कशॉप विजिट करें। अगर आप भी बिजनेस करना चाहें, पैकिंग मशीनें लेने चाहें, यानी कि पैकिंग सोल्यूशन एक ही जगह से आपको मिल जाएगा। जो मशीन मार्केट से 3.5 लाख की है, हमने इसमें सेल ऑफर लगाई हुई है 2,75,000 में। तो कंपनी का नाम याद रखना, इरफान साइंस वाला। मोबाइल नंबर नोट करें जी, 0326 830 9369। इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। एड्रेस नोट करें जी, राइवन रोड, लाहौर, इरफान साइंस वाला प्राइवेट लिमिटेड, ये हमारी कंपनी है जी।